पोल्ट्री बर्ड्स और दीगर छोटे बड़े जानवरों में विटामिन ए, विटामिन D3 और विटामिन ई की कमी को पूरा करवाने के सिलसिले में वाइटल 3 के नाम से दस्तयाब मौसर इंजेक्शन शेयर किया जा रहा है। इन विटामिन्स की कमी जानदारों के इम्यून सिस्टम यानी मदाफती निजाम क़ुव्वत मदाफ़त को कमजोर कर देती है, जिसके बायस परिंदे और दीगर जानवर माहौलियाती तनाव, बीमारियों का मौजब बनने वाले जरासीमों, पैथोजेंस, तफैलियों, पैरासाइट्स, हशरात और मिलते जुलते एजेंट्स का मुकाबला करने, खुद को तंदुरुस्त रखने और अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करने में नाकाम रहते हैं। किसी भी वजह से चिकन्स दबाव, स्ट्रेस जैसी कैफियत का शिकार हो जाएं, तो तब भी बीमारियों के खिलाफ लड़ने वाला निजाम कमजोर पड़ जाता है। इस तरह की सूरत हाल में 50 मिलीलीटर की पैकिंग में मैसर सेलमोर कंपनी का वाइटल 3 इंजेक्शन के नाम से तैयार करदा विटामिन D3, विटामिन ई और विटामिन ए का ये आमेजा इंतहाई मौसर है। पोल्ट्री बर्ड्स के लिए वाइटल 3 की मिकदार 1 ml फी 5 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन रोजाना 1 टीका लगातार 3 दिनों तक इस्तेमाल करवाएं। भेड़ बकरियों के लिए 2 से 4 मिलीलीटर फी 20 किलोग्राम जिस्मानी वजन के मुताबिक और बड़े जानवर के लिए 5 से 10 मिलीलीटर फी 100 किलोग्राम औसत जिस्मानी वजन के हिसाब से इस्तेमाल करवाएं। हमेशा नई सिरिंज ज़ेरे इस्तेमाल लाएं, पट्ठे में टीका लगाएं, महफूज पैकिंग खरीदने को तरजीह दें। दौरान खरीदारी तारीख तनसीख बगौर देखें। बराह रास्त रोशनी, धूप, इजाफी नमी से बचाएं। अगर कुछ अर्सा के लिए इसे स्टोर करना चाहें तो उस जगह पर रखें जहां दर्जा हरारत 25 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास हो। वाइटल 3 को बच्चों की दस्तरस में न रखें। वाइटल 3 में मौजूद विटामिन ए, रेटिनिल पाल्मिटेट, विटामिन D3, कोलिकैल्सिफेरॉल, विटामिन ई, अल्फा टोकोफेरॉल एसीटेट किसी भी उम्र के परिंदे के लिए अहम 3 विटामिन हैं। मुतासरा परिंदे का जिस्मानी वजन 1 किलोग्राम के लगभग हो तो उसे 0.2 सीसी, लगभग 2 किलोग्राम जिस्मानी वजन के परिंदे को 0.4 सीसी और आधा किलोग्राम जिस्मानी वजन के जानदार को 0.1 सीसी टीका लगाएं। जब भी जानदार सोकड़ा जैसी कैफियत का शिकार हों, किसी भी बीमारी की वजह से सेकेंडरी बैक्टीरियल कॉम्प्लिकेशंस में मुब्तला हो जाएं, ग़िज़ाइयत मयारी मैसर ना हो या जानदारों पे मुख्तलिफ अमराज बीमारियां हमलावर हो जाएं, तो इस तरह की सूरत हाल में वाइटल 3 इंजेक्शन इस्तेमाल करवाने से मुस्बत नताइज सामने आते हैं। जानदारों में विटामिन ए की कमी के बायस कमज़ोर नशोनुमा, सोकड़ा, अमवात में इजाफा, कम पैदावार, कमज़ोर इम्यूनिटी, आंखों के मसाइल, तौलीदी मसाइल, आसाबी कमज़ोरी, परों में चमक की कमी, सांस का आर्जा और कम हैचबिलिटी जैसे मसाइल आम हो जाते हैं। परिंदों में विटामिन D3 की वजह से खराब मेटाबॉलिज्म, कमज़ोर नशोनुमा, कमज़ोर छिलका, कम पैदावार, कमज़ोर हड्डियों और मदाफ़ती निज़ाम की कमज़ोरी जैसे मसाइल सामने आते हैं। जबकि ब्रीडिंग के मसाइल हों या मुर्गियाँ अंडे न दें, अंडों की जरहेज़ी का मसला हो या जरहेज़ अंडों से चूज़ों का कम तनासब हासिल हो रहा हो, तौलीदी निज़ाम ख़राब हो या मदाफ़ती निज़ाम कमज़ोर हो, लंगड़ापन हो या अंडे का छिलका कमज़ोर हो जाए, तो विटामिन ई की फराहमी के सिलसिले में वाइटल 3 मतलूबा मिकदार महसूस दौरानिया से इस्तेमाल करवाएं।